कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं हमारे शरीर के कुछ ऐसी आदतों के बारे में जो हमें जानलेवा परिस्थितियों से बचाती हैं। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शुरू करते हैं वीडियो को। नंबर 1, यॉर्निंग यानी कि उबासी लेना या हाफी लेना। तो जब भी हम थके हुए होते हैं या हमारी नींद पूरी नहीं होती है, हम बहुत ज़्यादा काम कर लेते हैं, तो एक चीज़ जो हमें फटाक से रिफ्रेश कर देती है वो है यॉर्निंग यानी हाफी लेना। तो होता क्या है, इसकी वजह से हम दुगुना ऑक्सीजन लेते हैं, जिससे हमारा दिमाग बढ़िया तरीके से काम करने लग जाता है और हम रिफ्रेश हो जाते हैं। नंबर 2, हिचकियाँ, हिकअप्स। आप एक सिंपल सी चीज़ समझ लो कि हमारे गले में 2 पाइप होती हैं, एक जिससे हम खाना और पानी अंदर जाता है, दूसरी जिससे हम सांस लेते हैं अंदर। तो जब भी ये दोनों पाइप आपस में टकरा जाती है ना, ये दोनों पाइप जब आपस में टकरा जाती है तब हमें हिचकियाँ आती है। अक्सर ऐसा नहीं होता, कभी कभार ऐसा होता है जब ये पाइप आपस में टकरा जाती हैं दोनों। हिचकियाँ हमें एक तरह से लिमिट बता देते हैं कि हाँ, अगर इससे ज़्यादा करोगे ना तो दिक्कत हो जाएगी। तो जब भी आप रो रहे होते हो, हंस रहे होते हो या खा रहे होते हो, इस समय अगर आपको हिचकियाँ आनी शुरू हो जाए ना तो आप समझ लेना कि ज़्यादा हो गया है। अगर इससे ज़्यादा और करेंगे तो हमारे लिए दिक्कत है वो। नंबर 3, स्ट्रेचिंग मतलब अंगड़ाई लेना। ये एक हैबिचुअल प्रोसेस है और हमारी एक अच्छी आदतों में से एक है। तो ये तब होती है जब हमारे शरीर का पूरा थकान ख़त्म हो चुका होता है, हम बिल्कुल रिफ्रेश हो चुके होते हैं। आपने नोटिस किया होगा, जब भी हम सुबह सो के उठते हैं तब अक्सर हमें अंगड़ाई आती है। तो इसका ये मतलब होता है कि जो कल बीता हुआ कल है, उसकी जितनी भी थकान थी, जितनी भी टेंशन थी हमारी, वो ख़त्म हो चुकी है और आने वाला जो दिन है, जो आज है, उसमें हमारे जितने भी काम हैं, जितने भी एक्टिविटीज़ हैं, उन्हें करने के लिए हम बिल्कुल तैयार हैं। चौथा, गूज बम्प्स, रोंगटे खड़े होना। तो अक्सर आपने नोटिस किया होगा कि हमारे एकदम से ऐसे वाले सब खड़े हो जाते हैं और छोटी छोटी फुंसियाँ जैसी निकलने लग जाती है शरीर में और तुरंत ही ये ख़त्म भी हो जाता है। तो इसे कहते हैं रोंगटे खड़े होना। और ऐसा तब होता है, कोई चीज़ ऐसी हो जाती है जिसके बारे में हम सोच ही ना रहे हो। जैसे हमने कोई रोड एक्सीडेंट देख लिया, या फिर भूकंप आ गया एकदम से, या हम डर गए, या जब आपको ज़्यादा ठंड लगता है तब, या आप अपनी पसंद का गाना जब सुनते हो तब। पर ये ज़्यादातर ठंडियों में होता है और इसका मेन काम होता है हमारे शरीर को ठंड से बचाना। ये करता क्या है, ये हमारे शरीर से जो गर्माहट होती है उसे बाहर निकलने से रोकता है और ठंड को अंदर आने से रोकता है। बस हम ठंड से बच जाते हैं। 5वां, स्नीज यानी कि छींकना। तो आपने नोटिस किया होगा कि जब भी हम ऐसी जगह जाते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा धूल हो रहा हो या फिर धुआं हो रहा हो, तो हमारे नाक में छोटे छोटे पार्टिकल चले आते हैं, छोटे छोटे कण चले आते हैं। जब भी हम छींकते हैं तो सारी गंदगी हमारे नाक से निकल जाती है। और आपको जान के हैरानी होगी कि जब भी हम छींकते हैं तो जो हमारी छींक है वो 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से बाहर निकलती है। तो इसलिए कहा जाता है कि जब भी हम छींका करें तो मुँह पे हाथ रख लें या फिर रुमाल रख लें मुंह पे, ताकि अगला आदमी है जो आगे खड़ा है या फिर जो अगला आदमी है उसे दिखे। और छींकने की ही वजह से जो हवा में खतरनाक कीटाणु घूम रहे होते हैं ना, उससे हमारा शरीर बच जाता है। तो कभी भी आपको छींक आए तो रोकना मत। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और भी जानकारी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसी और भी मज़ेदार वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।